इफ़ यू आर समवन दैट पर्सन, अगर आप वो पर्सन हैं जिन्हें सर्दी जुकाम की ज़्यादा शिकायत रहता है, बार बार सर्दी जुकाम हो जाता है आपको, एंड जिनके मुंह से एक बैड स्मेल, गंदी स्मेल आती है, या फिर जिनका इम्यूनिटी बहुत वीक रहता है, इम्यूनिटी जो कि कमज़ोर रहता है, उनकी इम्यूनिटी को ये बूस्ट करने में हेल्प करता है ये प्रोडक्ट। इसका ये जो कॉम्बिनेशन है हल्दी एंड एलोवेरा का, इसके अंदर पूरे 10 लोजेंस होते हैं, 10 लोजेंस के अंदर होते हैं, आप इसे यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त ये प्रोडक्ट, बहुत शानदार प्रोडक्ट है ये। मतलब कोई भी इसे यूज़ कर सकता है, बच्चे भी यूज़ कर सकते हैं, मतलब किसी एज का पर्सन जो कि इसे यूज़ कर सकता है। तो एक बार आप इसे ज़रूर यूज़ करें, एंड ऑर्डर के लिए आप दिए गए नंबर पे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं।